दोस्तों आपने एरोप्लेन तो देखा ही होगा। क्या आपने एक बात नोटिस की है कि एरोप्लेन हमेशा व्हाइट ही क्यों होते हैं? दरअसल दोस्तों इसके बहुत ही कारण है। पहला कारण यह है कि सफेद रंग अन्य रंगों की तुलना में सनलाइट को ज्यादा रिफ्लेक्ट करता है। इसी वजह से एरोप्लेन की सतह कभी गर्म नहीं होती। दूसरा कारण यह है कि सफेद रंग होने से हमें छोटा दरार और क्रैक आसानी से दिख जाता है, जिससे आगे दुर्घटना होने से बच जाता है। और तीसरा कारण यह है कि एरोप्लेन हमेशा धूप में सफर या खड़े रहते हैं, जिससे व्हाइट कलर होने पर इसके रंग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। वहीं अगर कोई दूसरा कलर होगा तो हल्का हो जाएगा। चौथा कारण यह है कि सफेद रंग अन्य रंगों की तुलना में काफी हल्का होता है। दोस्तों जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। जल्द ही मिलते नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक